हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। ये चिक्स लूज हैं, इन्हें बाकी चिक्स से अलग रखा जाता है। इन चिक्स को तरह तरह की बीमारियां आती रहती हैं, इसलिए इनको अलग रखा जाता है। इनकी बीमारियों को दूर करने के लिए इनको आज इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि इन चिक्स को पकड़कर इंजेक्शन दिया जा रहा है। चिक्स से जुड़ी कोई भी जानकारी पाने के लिए कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय गाइस, मिलते हैं अगले व्लॉग में।